मैकेनिकल कीबोर्ड और जनरल कीबोर्ड। जी दोस्तों, ये आपके सामने जो है वो है मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कंपनी का नाम है रेड गियर। तो रेड गियर कंपनी का ये है मैकेनिकल कीबोर्ड, कुछ लाइटिंग इफेक्ट के साथ हमें मिलता है। और ये है जनरल कीबोर्ड। तो जनरल कीबोर्ड में कुछ इस तरह से आपको मिलता है, उसमें कोई लाइटिंग इफेक्ट्स होती नहीं है। तो आप अगर लाइटिंग इफेक्ट देखना चाहते हैं तो देखिए कि जनरल कीबोर्ड के सामने अगर मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ किया जाता है, गेमिंग कीबोर्ड, तो वो किस तरह से हमें दिखता है। तो अंधेरे में कुछ इस तरह से वो लाइटिंग इफेक्ट देता है कंपेयर टू, आप ये देखिए, ये हमारा जनरल कीबोर्ड है। तो ये है हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड और उसमें आप अच्छी तरह से इस तरह से लाइटिंग इफेक्ट के साथ अपना वर्क कर सकते हैं।